गङ्गणपतये नमो नमः. Namaskar. Blessed Ganesh Chaturthi to all of you. Today on this special occasion, we have gathered here to invoke the presence of a divine force that guides every new beginning, Lord Ganesh, the remover of obstacles, the giver of wisdom, and the embodiment of inner strength. Children, as you all know that in our tradition, no journey, no prayer, no auspicious work begins without remembering Lord Ganesh, because he represents all that we need to move forward: clarity, courage, strength, and calmness. His form itself is a teaching. His large ears tell us to listen more. His small eyes tell us to focus deeply. His trunk, flexible and strong, teaches us to be adaptable. His one tusk shows us how to hold on to what really matters and let go of the rest. Let us not keep Lord Ganesh only on a pedestal. Let us bring him into our homes and our hearts. When we face doubt, let us remember his wisdom. When we face delays, let us remember his patience. When we face difficulty, let us remember his strength. Children, remember, real obstacles are not outside, they lie within us, in fear, in doubt, in anger, in laziness, and in our ego. When we conquer these, success follows naturally. So, let us begin every day, every action, and every thought with the remembrance of Sri Ganesh Ji. May he guide our thoughts, bless our efforts, and give us humility to accept the results of our actions with grace. Jai Shri Ganesh. गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि. गानचतुराय गानप्राणाय गानान्तरात्मने गानोत्सुकाय गानमत्ताय गानोत्सुकमनसे गुरुपूजिताय गुरुदैवताय गुरुकुलस्थायिने गुरुविक्रमाय गुह्यप्रवराय गुरवे गुणगुरवे गुरुदैत्यकलक्षेत्रे गुरुधर्मसताराध्याय गुरुपुत्रपरित्रात्रे गुरुपाखण्डखण्डकाय गीतसाराय गीततत्त्वाय गीतगोत्राय धीमहि गूढगुल्फाय गन्धमत्ताय गोजयप्रदाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय
ईशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। इसका अर्थ है, हे टेढ़े सूंड वाले और विशाल शरीर वाले भगवान गणेश, जो करोड़ों सूर्य के समान तेजवान हैं, कृपया मेरे सारे कार्यों को बिना किसी विघ्न के पूरा करें। मूषक वाहन मोदक हस्त तामर कर्ण विलंबित सूत्रम वामन रूप महेश्वर पुत्रम विघ्न विनायकम सदा नमामि। अर्थात मैं सदा उन विघ्नहर्ता गणेश जी को प्रणाम करता हूँ, जिनका वाहन चूहा है, जिनके हाथ में लड्डू हैं, जो छोटे कद के हैं पर महान हैं और जो भगवान शिव के पुत्र हैं। धन्यवाद। गजाननं भूतगणाधिसेवितं कपितथ जम्बूफलचारुभक्षं उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विंध्येश्वर पादपंकजम। अर्थात हाथी के समान मुख वाले, जो सभी गणों द्वारा पूजे जाते हैं, जो कैथ और जामुन के फल पसंद करते हैं, जो माँ पार्वती के पुत्र हैं और दुखों को दूर करते हैं, ऐसे विघ्नहर्ता गणेश जी के चरणों में मैं नमन करता हूँ। सिंदूरवर्णं द्विभुजं गणेशं लंबोदरं पद्मदलं त्रिनेत्रं धृतव्रणं पाशंकनं कृपाक्षं वंदे सदातं गणनाथराजम्। अर्थात सिंदूर के रंग वाले, दो भुजाओं वाले, लंबोदर कमल की आंखों वाले, 3 नेत्रों वाले, पास और अंकुश धारण करने वाले दयालु गणेश जी को मैं सदा प्रणाम करता हूँ। विघ्नेश्वरं हरमूर्तिं सिद्धि विनायकं प्रभुं कल्याण च शुभम दातुं वंदे त्वां गजाननम। इसका अर्थ है, हे गजानन गणेश, आप विघ्नों का नाश करने वाले हैं, शिव जी के पुत्र हैं, सिद्धियां देने वाले हैं, सदा शुभ और कल्याण करने वाले हैं। मैं आपको नमस्कार करता हूँ। श्री मोरेश्वरा